ये देखो बच्चों, ये मिट्टी के ढेर के ऊपर 3 जंगली जानवर खड़े हुए हैं और ये तीनों बहुत खतरनाक हैं। इन तीनों जानवरों ने मिट्टी के अंदर हमारे मिनी ट्रैक्टर छुपा दिए हैं। हम एक काम करते हैं, हम हल्क को बुलाकर लाते हैं। हल्क इन तीनों जंगली जानवरों को मार मार के यहाँ से भगा देगा। ये देखो बच्चों, हल्क आ गया है। अब हल्क इन तीनों जंगली जानवरों को मार मार के भगा देगा। हल्क जानवरों के पास आ गया है, अभी इनको पीटेगा। ये देखो बच्चों, हल्क ने इन तीनों जानवरों को मार मार के नीचे गिरा दिया है। चलो मिट्टी के अंदर से मिनी ट्रैक्टर को निकालते हैं। ये देखो बच्चों, जानवरों ने मिट्टी के अंदर मिनी ट्रैक्टर छुपा दिए थे, अब हमने इसको बाहर निकाल दिया है।